मैं एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। एक ऐसी कहानी जो ना सिर्फ डराती है बल्कि रुला देती है। इस कहानी का नाम है द ब्राइड ऑफ द अनसीन। शुरू होती है एक पुराने यूरोपियन शहर के कोने में, जहाँ फॉग इतना गहरा था कि दिन भी रात लगता था। वहाँ रहती थी एक लड़की, इज़ाबेल। लोग कहते थे वो अजीब सी थी, अक्सर तन्हा रहती और ऐसी चीजों से बातें करती जो किसी को नजर नहीं आती थीं। इज़ाबेल का कहना था, मैं अकेली नहीं हूं, कोई है जो मुझे हर वक्त देख रहा है। उसकी डायरी में लिखा था, He comes when I cry, He holds my soul when the world turns away। लेकिन ये वो कौन था? एक जिन, नाम था ल्यूथियन, एक रूहानी मखलूक जो कब से इज़ाबेल से मोहब्बत करता था। वो उसका साया बना हुआ था, हर वक्त हर जगह। लूसियन ने कभी इज़ाबेल से कुछ नहीं मांगा। उसकी मोहब्बत सिर्फ देखने और बचाने तक थी। हर बार जब इज़ाबेल टूटती थी, लूसियन उसे जोड़ता था। लेकिन जब भी वो उसे महसूस करती, लोग कहते, तुम पागल हो गई हो इज़ाबेल। मगर एक और रूह था, एक जिन जिसका नाम था डेमियन। वो लूसियन का मुखालिफ था, अंधेरों का मालिक। उसने इज़ाबेल को देखा और फैसला किया, ये लड़की मेरी होगी, चाहे इसे मारना क्यों ना पड़े। एक रात जब बिजली और तूफान दोनों आसमान पे थे, डेमियन ने इज़ाबेल से रूहानी शादी कर ली। लोग समझते रहे कि इज़ाबेल बेबार है, लेकिन असल में वो जिन्नों की दुल्हन बन चुकी थी। एक ऐसी दुल्हन जिसे कभी आज़ादी नहीं मिलनी थी। जब लूसियन को पता चला, उसने रो दिया। वो जिन था मगर इंसान से ज्यादा वफादार। उसने कहा, मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता इज़ाबेल, मैं तुम्हारी रूह बचा लूंगा, चाहे मेरी खुद मिट जाए। उस रात लूसियन डेमियन के सामने खुद गया और कहा, लेट हर गो, टेक मी इंस्टेड। आसमान में दो रूहों का जादू टकरा गया। बिजलियों ने जमीन हिला डाली। आग में दोनों घुल गए। डेमियन गया, लेकिन लूसियन भी। इज़ाबेल अकेली रह गई, मगर आजाद हो गई। साल गुजरते गए। इज़ाबेल हर रात अपने कमरे के मिरर में देखती थी। कभी कभी उसे वहाँ लूसियन का साया दिखाई देता। वो मुस्कुराता था बिना कुछ कहे। और एक दिन उसके मिरर पे लिखा था, आई एम स्टिल हियर, माई ब्राइड ऑफ द अनसीन। मोहब्बत अगर असली हो तो वो सिर्फ साथ चलने का वादा नहीं करती, वो खुद को खत्म करके भी मोहब्बत निभा जाती है। इज़ाबेल अब भी जिंदा है, मगर उसका दिल कब का उस जिन के साथ झल चुका है। दिस इज द स्टोरी of the bride of the unseen.